ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਸੁਣੋ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਕੇ ਸ਼ਰਨ ਜਾਣ ਸਾਨ ਜਾਣ ਤੇਰੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜਿਨ ਕਲ ਰਾਖੀ ਮੇਰੀ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਕਿਛ ਕਰਨ ਨ ਜਾਣਾ ਲਾਹੇ ਨ ਨਿਰਮਲ ਕਰਨੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕੇ ਅਚਲਾਵੋ ਦਿਖ ਮਨ ਦੀ ਜਾਏ ਤਰਨੀ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਰਾਗ ਬਿਲਾਵਲ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਕਰ ਤੇਰਵਾਂ ਪੜਤਾਲ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਮੋਹਨ ਨੀਂਦ ਨਾਵੇ ਹਾਵੇ ਹਾਰ ਕਜਰ ਬਸਤਰ ਅਭਰਨ ਕਿਨੇ ਉਡੀਨੀ ਕਬ ਕਰ ਆਵੇ ਮੋਹਨ ਨੀਂਦ ਨ ਆਵੇ ਹਾਵੇ ਹਾਰ ਕਜਰ ਬਸਤਰ ਅਭਰਨ ਕਿਨੇ ਉਡੀਨੀ ਕਬ ਘਰ ਆਵੇ ਰਹਾਉ ਸਰਨ ਸੁਹਾਗਨ ਚਰਨ ਸੀਸ ਤਰ ਲਾਲਨ ਮੋਹਿ ਮਿਲਾਵੋ ਕਬ ਕਰ ਆਵੇ ਸੁਣੋ ਸਹੇਰੀ ਮਿਲਨ ਬਾਤ ਕਹੋ ਸਗਰੋ ਅਹਮ ਟਾਓ ਤੋ ਕਰ ਹੀ ਲਾਲਨ ਪਾਵੋ ਤਬ ਰਸ ਮੰਗਲ ਗੁਣ ਗਾਵੋ ਆਨੰਦ ਰੂਪ ਤਿਹਾਵੋ ਨਾਨਕ ਦੁਆਰੇ ਆਇਓ ਤੋ ਮੈਂ ਲਾਲਨ ਪਾਇਓਰੀ ਮੋਹਨ ਰੂਪ ਦਿਖਾਵੇ ਅਪਮੈ ਨੀਂਦ ਸੁਹਾਵੇ ਸਭ ਮੇਰੀ ਤਿਖਾ ਬੁਝਾਨੀ ਅਬ ਮੈਂ ਸਹਿਜ ਸਮਾਨੀ ਮਿੱਠੀ ਪਿਰੈ ਕਹਾਣੀ ਮੋਹਨ ਲਾਲਨ ਪਾਇਓਰੀ ਅਬ ਮੈਂ ਸਹਿਜ ਸਮਾਨੀ ਮਿੱਠੀ ਪਿਰੈ ਕਹਾਣੀ ਮੋਹਨ ਲਾਲਨ ਪਾਇਓਰੀ ਰਹਾਉ ਤੁਜਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
परम सत्कार योग गुरु रूप साध सिंह जी, आप जी ने जो बचन सरवण किए हैं पंचम पातशाह पंजवें नानक श्री गुरु अर्जन देव जी महाराज के उच्चारण किए हुए हैं। श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज के पन्ना 830 राग बिलावर विच अंकित हैं। इस शब्द विच महाराज जी ने सानू यह उपदेश दिता है कि असी संसार के जीव इस्त्री रूप दे विच अपने प्यारे वाहिगुरु नालों पिछड़े हुए हैं। जिवें दुनियावी जीवन विच इस्त्री अनेक शिंगार करती है, पर जे उसका प्यारा अपने कोल नहीं, उस शिंगार के कोई अर्थ नहीं रहिंदे, वह विछोड़े हर वे व्याकुल व्याकुल रही है, उदास रही है। इस तरह ही असी संसारिक जीव उस पति परमात्मा की याद में हो जितने मर्जी भेख करिए कर्म कांड करिए असी उदास ही रहांगे, असी उन्हें ही रहांगे, सखने ही रहांगे। ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਪਿਆਰ ਉਦੋਂ ਮਿਲੇਗਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹਉਮੈ ਤਿਆਗ ਕੇ ਹੰਕਾਰ ਤਿਆਗ ਕੇ ਨਿਮਰਤਾ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਮੇਲ ਹਾਸਿਲ ਹੋਏਗਾ। ਰਾਗ ਬਿਲਾਵਲ ਮੁਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਕਰਤੇਰਵਾਂ ਪੜਤਾਲ, ਇਹ ਕਰਤੇਰਵਾਂ ਅਤੇ ਪੜਤਾਲ ਦੋਵੇਂ ਸੰਗੀਤ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਹਨ। ਗਾਇਨ ਕਰਨ ਲਈ ਇਹ ਪੜਤਾਲ ਸੰਗੀਤ ਦਾ ਰੂਪ ਹੈ ਅਤੇ ਤੇਰਵੇਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੈ। ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪ੍ਰਸਾਦ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇੱਕ ਹੈ ਔਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਪ੍ਰਸਾਦ ਨਾਲ ਕਿਰਪਾ ਦੁਆਰਾ ਉਸ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਦੋ ਵਾਰ ਰਹਾਓ ਦੀਆਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਹਨ। ਪਹਿਲੀ ਰਹਾਉ ਵਿਛੋੜੇ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਖਰੀ ਰਹਾਉ ਦੀਆਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਮਿਲਾਪ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਆਨੰਦ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਦੋਨਾਂ ਰਹਾਉ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਕੇ ਇਸ ਨੂੰ ਗਾਇਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਪੰਕਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਮੁੱਚਾ ਵਿਚਾਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਦੋਵੇਂ ਪੱਖ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਸੋ ਪਹਿਲੀਆਂ ਹੀ ਪੰਕਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਉਡੀਕ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਨੂੰ, ਵਿਛੋੜੇ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਮੋਹਨ ਨੀਂਦ ਨਾ ਆਵੇ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਨ ਨੂੰ ਮੋਹਣ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਚੈਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਹਾਵੇ ਮੈਂ ਹਫ਼ਤੇ ਭਰ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਿਆਕੁਲ ਹਾਂ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ। ਹਾਰ ਕਜਰ ਬਸਤਰ ਅਭਰਨ ਕੀਨੇ, ਮੈਂ ਗਹਿਣੇ ਵੀ ਪਾਏ ਹੋਏ ਹਨ, ਮੇਰੇ ਗਲ ਵਿੱਚ ਹਾਰ ਵੀ ਹੈ, ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਕਾਜਲ ਵੀ ਹੈ, ਹੋਰ ਖੁਸ਼ਨ ਵੀ ਹਨ, ਅਭਰਨ ਗਹਿਣੇ, ਇਹ ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਝ ਪਹਿਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਹਾਰ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਨੀਂਦਰ ਨਹੀਂ ਆ। ਉਡੀਨੀ ਉਡੀਨੀ ਉਡੀਨੀ, ਮੈਂ ਉਦਾਸ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਉਡੀਕ ਵਿੱਚ ਵਿਆਕੁਲ ਹਾਂ। ਉਡੀਨੀ ਉਡੀਨੀ ਉਡੀਨੀ, ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਉਸ ਉਦਾਸੀ ਦਾ ਸ਼ਬਦ, ਉਸ ਉਦਾਸੀ ਦਾ ਵਰਣਨ ਉਡੀਨੀ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਮਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਉਡੀਕ ਹੈ, ਕਬ ਘਰ ਆਵਰੀ, ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ
पत्नी मेरा प्यारा मोहन कदों घर आएगा मेरे को कदों आए ओदी उड़ीक विच मैं उदास हां व्याकुल रहाओ फिर जिस वेले स्त्री विछड़ी हुई है अपने पति तो वह अपनी उन्हें सहेलियां पुछती है जिन्हों के पति उन्होंने कोल हैं कि पति का प्यार किस तरह प्राप्त होता है किहड़े गुण होने चाहिए ने जिन्हों करके पति का प्रेम स्त्री को मिल सकता है सो सुहागना वो सलाह लेंदी है विचार पुछती है सरन सुहागन और सुहागना भी मैं शरण आई हाँ उन्हां अगे नमस्कार करती हाँ चरण सीस थर अपना सिर उन्हां दे पैरों ते रख के लालन मोहे मिलावो लालन मेरा प्यारा मैनू मिलावे कब घर आवेरी ओ मेरा प्यारा कदों मेरे घर आएगा कदों मैनू उसका मेल हासिल होएगा जीव रूप स्त्री अपने सत्संगियों गुरमुखां नू जो वाहिगुरु दे नाम नाल जुड़े हुए ने सुहागन के प्रतीक नाल उन्हां दा जिक्र करदिआं महाराज जी कह रहे हैं कि उन्हां दे कोल जाके उन्हां दी सलाह लैंदी कि मैनू प्यारे वाहिगुरु दे दर्शन किवें होणगे मेरे साथियों सत्संगियो मैनू यह तरीका दसो मैं तुहाडे चरणां ते नमस्कार करके यह सलाह पुछदी हां सुनो सहेली मिलन बात कहो सकरो हे मेरे सहेलियो हे मेरे सत्संगियो मैनू मिलन दी मिलाप दी जो अवस्था है ओदी बात कहो सकरो सारी गल समझाओ कि मेल किवें हो सकता है सुनो सहेली मिलन बात कहो सकरो सहेली का जवाब है अहम टाओ तो कर ही लालन पाओ कि जे तू अपना अहंकार मिटा लेंगी अहम खत्म कर लेंगी तो तेरे हिरदे विच प्यारे वाहिगुरु का निवास हो जाएगा तैनू ओहदे दर्शन हो जाएंगे तेरा ओहदे नाल मेल हो जाएगा मोहन रूप दिखावे ये सलाह मन के कि हंकार त्याग के अपने प्यारे प्रभु दे नाल जुड़ना है अगली मेल की अवस्था जिहड़ी है वह प्राप्त होंदी है और ओहदा जो आनंद है महाराज जी ओहदा जिक्र कर रहे हैं मोहन रूप दिखावे मैं हंकार छड़ दिता है मेरे विच निम्रता आ गई है हुण मैनू प्यारे मोहन दे मेरे प्रीतम दे दर्शन हो रहे हैं आप मोहे नींद सुहावे हुण मैनू नींद सोहनी लग रही है मैनू प्यारी नींद आ रही है हुण मेरी व्याकुलता खत्म हो गई है मेरी उदासी खत्म हो गई सब मेरी तिखा बुझानी तिखा प्यास मेरी सारी प्यास बुझ गई है क्योंकि मैं अपने प्यारे प्रीतम वाहिगुरु के दर्शन हो गए ने अब मैं सहज सुमानी मेरी व्याकुलता खत्म हो गई है और मैं सहज की अडोलता की टिका की अवस्था प्राप्त हो गई है आखिरी पंक्तियों में महाराज जी फरमा रहे हैं मिठी फिर कहानी फिर है मेरे प्यारे की कहानी कथा बड़ी मिठी है मिलाप की जो अवस्था है वो बड़ी ही मिठी है बड़ी ही प्यारी है मोहन लालन पायोरी मैनू अपना प्यारा मोहन अपना प्यारा वाहिगुरु मिल रहा है इस तरह मैं टिका दी और सह की अवस्था में आ गई हाँ हुण मैनू कोई दुख नहीं रहा मैनू कोई तकलीफ नहीं रही सत संगत सतगुरु जी के इन्होंने वचनों सुन के असं भी
ये चीज ग्रहण करनी है कि हंकार अपना है, क्योंकि हंकार जड़ा है वो वाहेगुरु नाल विछोड़ता है। होमे नावे नाल विरोध है, दोवें चीज़ां एक थान पर वस नहीं सकदियां। जो प्यारे दे नाल विछोड़े की व्यापकता है वह तां ही खत्म होएगी जे साडे विच निम्रता पैदा होएगी, असीं हंकार तो बचांगे। सतगुरु कृपा करन, बख्शिश करन, सानू निम्रता बख्शन, गरीबी बख्शन, हंकार तो मुक्त करन, ताकि असीं उन्हां दे नाल जुड़ सकीए, उन्हां दे दर्शन कर सकीए। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतह। सतनाम सतनाम जी, वाहिगुरु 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 जी, जपो सतनाम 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 जी, वाहिगुरु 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 जी, जपो सतनाम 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 जी, वाहिगुरु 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 जी, जपो सतनाम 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 जी, वाहिगुरु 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 जी, जपो सतनाम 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 जी, वाहिगुरु सतनाम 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 जी, वाहिगुरु जपो सतनाम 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 जी, वाहिगुरु तेरो नाम जी, नित नित जपिए तेरो नाम जी, तेरो नाम तेरो नाम तेरो नाम जी, श्वास श्वास जपिए तेरो नाम जी, जपो सतनाम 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 जी, वाहिगुरु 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 जपो सतनाम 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 जी, वाहिगुरु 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 जी, वाहिगुरु जी का खालसा।